ठंड के मौसम में काफ़ी पेशेंट्स आते हैं जिनका मेन कंप्लेन होता है खांसी। खांसी मुख्यतः 2 तरह का होता है, या तो सूखी खांसी होती है, नहीं तो बलगम वाली खांसी होती है। हम आज बात करेंगे सूखी खांसी को लेकर। तो इसके कारण क्या-क्या हो सकते हैं? आम तौर पे एलर्जी की वजह से, पोस्ट नेज़ल ड्रिप की वजह से, एसिड रिफ्लक्स की वजह से या लंग्स में इन्फेक्शन की वजह से ये दिक्कत हो सकती है। सूखी खांसी के साथ पेशेंट्स अक्सर कंप्लेन करते हैं फीवर का, चेस्ट पेन, सांस फूलना या बलगम में खून आना। इसके जांच में आप चेस्ट एक्सरे करवा सकते हैं। सीबीसी में ईओसिनोफिल काउंट और टोटल ल्यूकोसाइट काउंट आपको इन्फेक्शन और एलर्जी बता सकता है। आप चेहरे का पैरानेज़ल साइनसेस का एक्सरे करके देख सकते हैं। इलाज में एंटी एलर्जिक दवाएं जिसे एंटीहिस्टामिन्स कहते हैं, कफ सिरप, कफ सप्रेसेंट्स जिसे कहते हैं, और एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल किया जाता है।